बैठा चंगा भला यार किसी दे आराम दे विच यार गल सुन यार कर बंदे ने यार नहीं मेरी पहले ना क्या भाई क्या बात है बात करें गल कर यार तुम दूरों आए हो तुम गल करो भाई तो गल नहीं है भाई जी कित्थों आए हो की परेशानी है कोई गल करो कोई तकलीफ है सर बात की बात नहीं कर रहे हैं एक मिनट क्या सर तू बात कर रहे हो बात क्या सर यार इसी बीमारी में हमारा कुत्ता मरा था भाई सर है क्या हो गया आपको यार ये मेरे लिए भाई क्या हो गया जाएं डॉक्टर के पास जाएं मेडिसिन लें ये मेरे से पैसे भी ले लें कोई नहीं यार ये बीमारी मुझे तो ना लगाए यार बात ऐसी है ओहो बात को क्या समझो आप यार यार आप चाहे मेडिसिन लें यार ये यार तो ये क्यों बीमारी लगा रहे हो यार ऐसे क्या गाने यार क्या बात है ये क्यों ऐसे करते हो किसी के साथ यार आप मेडिसिन ले ये पैसे देता हूँ आप मेडिसिन ले लो सर पता की गल करो तुहानू डॉक्टर दे लैके जाना पर काम ना करो देखो जी आ गलत गल है तुसीं कोई गल करो माड़ी लाशे दे यार तुसीं यार की है मसला की भाई यार इस तरह तुहानू पता सर्दियां ने सानू भी पता खंघ लगती है पर कोई गल करो कई आप खंघन लग पे जी समझदार बंदे
गल इवें नहीं ना फिर कोई गल नहीं है गल हाँ जी गल जी यार आ कोई गल सुनो मेरी एक मिनट भाई जी खां यार नहीं ना इवें कहीदा अगले दिन वायरस फैलदा ये वो हुंदा यार इवें नहीं गल करो गल सुनो या तो कोई गल करो भी खांसी करी जाता गल भी तू गल तुम आप लड़ लो यार पहले 2 मिनट तुम लड़ाई लड़ूई कर लो फिर दोबारा गल कर लो हॉस्पिटल लाहौर च बतेरे ने यार नहीं यार देखो कितनी बुरी गल है यार गल सुनो यार वेखो तुम गल कोई करदे नहीं पे यार ए ते गल नहीं कदी कोई रुमाल खुई जांदे कदी कोई मुंह दे उत्ते तुम खांसी पे करदे हो यार यार गल सुनो यार बात सुन बात यार हां गल करो बात सुने यार यार नहीं ना गल ठीक है यार खासन डे अपने हाथ नाल थुक भी लाई जाते पे यार गल करन वाली यार भाई अपनी दवाई शवाई लो कोई चंगे जे डॉक्टर को जाओ मौसम ऐसा है खराबी आ पर किसी मुंह ते ना देखो यार देखो गल ठीक नहीं है यार बंदा यार कैसा आदमी है यार गल को तमीज होनी चाहिए यार बंदे नूं यार ख्याल होना चाहिए यार तुम शुगर लाया होया कोई गल करदे नहीं पे फड़ के सानू तुसीं यार खराब कर यार देखो मैं तुहानू मैं बुलाया तुसीं आपे ही मेरे कोल आए हो मैं तुहानू ना गल कीती ना बात कीती बैठा चंगा भला यार किसी दे आराम दे विच यार गल यार बंदे ने यार कैसे आदमी ने यार कोई गल सुन वास्ते यार बात सुन यार कोई गल नहीं है बात सुन बात मेरा यार इतना प्यारे आदमी यार वो गल वेखो किड्डी बुरी गल आ बंदा इत्थे खंगिया उत्थे खंगिया रुमाल ते खंगी जांदी यार प्यारे आदमी नाल सानू खंग लाई जांदे जी यार क्यों ऐसे कर रहे हो मेरे साथ यार तुझको तो छोड़ दे मेरा क्या बुरा मेरी बात सुने मेरी बात सुने लामा साहब बहुत हो गया मेरी बात सुने मेरी बात सुने अब मजाक कर रहे सुन नहीं मेडिसन भी ले लेते हैं असल में हम नहीं पैसे शैसे नहीं ये देखो हमारे पास ये है हम पूरे शहर में लखनऊ में और यहाँ पे लाहौर में या आप कहाँ रहते हैं कसूर में कहीं भी ये स्मोग है जब मौसम बदलता है धुंध है मिट्टी एनवायरनमेंट ख़राब हो जाए तो आप तो वैसे भी एक माहौलियाती आलूदगी महसूस हो रहा है मुझे ख़ुद अगर कोई माहौल ख़राब हो जाए तो ये इस तरह चढ़ा के आप फिरें ताकि दूसरे लोगों को जरासीम ना फैले हमने ये मैसेज देना था अब आपको समझ आ गई ये आपने धो लेना है ये मुझे दे दे मैं धो लूँगा चलिए मैं धो लूँगा अच्छा हम ये रिकॉर्डिंग भी करें आपको पता नहीं है अच्छा आपको कैमरा दिखाते हैं लाहौर टीवी का वो देखिए वो कैमरा तो मनूज उसके पीछे खड़ा सिखाए इनको बोले कि लाहौर टीवी को लाइक करें ऊंचा बोले ना लाहौर टीवी को भाई लाइक करें और बेल आइकन दबाएं सब्सक्राइब करके यूट्यूब पर प्यारे आदमी बात ये हम आए हैं लखनऊ से बूढ़े आदमी हैं बुजुर्ग लाहौर का माहौल हमें आलूदा माहौल रास नहीं आया नहीं डॉक्टर जाली दवाइयाँ माहौलियाती आलूदगी है ये देखिए ये हमारे पास है तो फिर तुम एवं वेखो टशन करी जाते पे अच्छा बड़ा तुहाडे कोल एड्डे प्यारी चीज़ है तुम लाओ लोग नहीं लगाते अच्छा हम आप भी लगाएं पैगाम ये दे रहे हैं कि आप मैसेज देखा ना कि वायरस फैलता है आप ना फैलाएं ना दूसरों का लें तो ये पहने हम लाहौर टीवी की तरफ से ये मैसेज दे रहे हैं अच्छा वाह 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 क्या बहुत अच्छा जनाब ठीक है ना आप नाराज तो नहीं ना नहीं बिल्कुल मजा आ गया लखनऊ तहजीब है आपको पता शास्त्री इधर देखिए वो देखिए
वो कैमरा लगा हुआ है। माशाल्लाह ठीक है जी जनाब मेहरबानी बहुत है ना, बहुत आप अच्छी है। पहनिएगा आप सर्दी है ना, लोग भी बहुत अच्छी गल बहुत अच्छी Thank बहुत मेहरबानी जनाब मेहरबानी मतलब आपने तो कमाल कर दिया। खांस खांस के मेरा इस वक्त सीना उखड़ गया। मैं तुझे यहाँ पे बताऊं, दर्द हो रही है। मेरे ये सारे जो है ना, मैं तुझे एक बात बताऊं, मेरे ये आसाब सारे मेरे जकड़े गए। मेरे फेफड़े मेरे ना इस वक्त तेरी तरह मनहूस हो गए। हमारे साहब मैंने समझा भूल दे मनूस, अब फिर कह दिया। बकवास बंद कर। ये बकते खांसी पूरे लाहौर में भला क्यों फैली है? क्यों? तेरी नहूसत की वजह से। ये सारा Pakistan's first online easy installment portal. Get mobiles, laptops, motorbikes and home appliances and much more on easy installments by ordering online in just simple 2 steps. Visit atombury.com or call 0300 8622 866. For the advertisement of your brand, company or business, contact us through our Facebook page. My heart is broken now, interfaces closing down. I'm now afraid my soul is trapped in between true love and pain alone. When my eyes are closed, the greatest story told. I walk in my dreams, I shed a few on the floor.